哎呦我的妈！वेलकम बैक टू माय न्यू वीडियो गाइस। तो कैसे आप सब लोग, आई होप आप सब लोग अच्छे होंगे। तो मैं आ चुकी हूँ एक नया प्रैंक लेके। 42 डिग्री गर्मी है, एक नया चैलेंज है। आप लोगों को फटिंग प्रैंक बहुत अच्छा लग रहा है। फटिंग प्रैंक में इतना अच्छा व्यूज आ रही है, आप लोग हमेशा यही कमेंट करते हो कि फिर से फटिंग प्रैंक बनाओ। तो मैं फिर से आ चुकी हूँ पार्क। इधर ज्यादातर लोग कपल आते हैं, सब कपल ही आते हैं। तो मैं कपल के ऊपर आज फटिंग प्रैंक करने वाली हूँ। आज का वीडियो बहुत जबरदस्त होने वाला है। आज का वीडियो जरूर आज तक देखना। और हाँ, वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक कमेंट शेयर कर देना। चैनल को नए आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना। तो चलिए स्टार्ट करते हैं।哎呦我的妈！哎呦我的妈！哎呦我的妈！না না no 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 no哎呦我的妈！
哎呦我的妈！ गाइस आज का वीडियो जबरदस्त हुई है। आज जो रिएक्शन आई है ना, मैं पब्लिक के ऊपर ऐसा प्रैंक किया है आज, तो मैं कपल के ऊपर प्रैंक किए, इतना अच्छा रिएक्शन आया। मुझे नहीं पता था कि पहले मुझे ऐसा नहीं लगता था कि इतना अच्छा रिएक्शन आएगा, क्योंकि इस पार्क में मैंने पहले भी वीडियो बनाया था। इतना आप लोगों ने इतना पसंद किया उस वीडियो को, तो इस वीडियो को जरूर पसंद करोगे क्योंकि रिएक्शन इतना अच्छा आया। वीडियो अगर अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक कमेंट शेयर कर देना। क्या वीडियो कैसा लगे कमेंट में जरूर बताना। चैनल में नया हो तो चैनल